इस वक्त हम लोग सांगड़ में मौजूद हैं और सांगड़ में जो मौसम है बड़ा शानदार हो रहा है बड़ी अच्छी हवा चल रही है और इतने मज़े की हवा चल रही है कि यहाँ बैठे हुए भी बड़ा मज़ा आ रहा है जो सूरज है वो बादलों के पीछे छुपा हुआ है कभी बाहर निकलता है कभी उनके पीछे छुप जाता है यानी कि लुपा छुपी का खेल जो है यहाँ पर भी जारी है लेकिन अगर हम ये कहें कि दो दिन पहले बारिश हुई है और उस बारिश के असर अभी तक यहाँ मौजूद है तो ये बिल्कुल हंड्रेड सही है क्योंकि अभी भी मौसम यहाँ अच्छा है क्योंकि सूरज जब बादलों के पीछे जाता है तो हवा चलती है और बड़ा मज़ा आता है और जब सूरज सामने आएगा तो यहाँ बिल्कुल डायरेक्ट धूप पड़ेगी तो गर्मी का मौसम तो गर्मी का मौसम होता है क्योंकि गर्मी में तो गर्मी ही लगेगी लेकिन ये दो दिन की बारिश ने मौसम को खुशगवार कर दिया बड़ा शानदार और मैं इस वक्त सांगड़ की मार्केट में मौजूद हूँ आप भी देख रहे हैं और ये देखें सूरज अब निकला है तो धूप लग रही है थोड़ी सी लेकिन ये फिर बादलों के पीछे छुपा है और ठंड महसूस हो रही है तो इस मौसम में अगर ऐसी खुशगवार हवा चलेगी तो यकीन इंजॉय करने का वक्त है इंजॉय करेंगे और आज सांगड़ का समझने के मौसम बड़ा ही शानदार है और ये उम्मीद है कि शाम तक अगर ऐसा रहा तो बड़ा ज़बरदस्त इंजॉय करेंगे और बीच में कुछ बोलने वाले ऐसे भी है जो उल्टी सीटी जाएगी उल्टी सीटी बोलते हैं और ये देखें। कैसा तो इनके कस्टमर बहुत सारे लगेंगे ऐसे और इनकी दिहाड़ी खड़ी हो लोगों के ख्याल सुनिए पुराने लोग हैं खत्म शुदा लोग हैं ना तालीम है ना दिमाग है कारोबारी बने बैठे हैं लेकिन पूरा भी आपने देख लिया सांगड़ के लोगों में कितना टैलेंट है सांगड़ वालों से भी बच के रहिएगा लेकिन अगर सांगड़ के मौसम की बात करें तो मौसम बहुत अच्छा है इंजॉयबल है लोग मज़े से ट्रैवलिंग कर रहे हैं मार्केटों में आके परचेजिंग कर रहे हैं घरों में बैठे हुए पकौड़े समोसे खा रहे हैं तो अभी चाय का मूड हो रहा है तो हम लोग भी अभी थोड़ी देर चाय का